टचिंग साउंड। आज हम सिखाने वाले हैं टचिंग साउंड कैसे आता है। इसके लिए हम सबसे पहले सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद ऑटो प्रोफाइल्स में जाके आउटडोर यूज़, फिर जनरल में जाके एडिट, तो इस सब को सेटिंग कर लेनी है। फिर हमारे मोबाइल में आवाज़ आने लग जाएगी। देखो, हमारी वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को टच कीजिए ताकि हम नई वीडियो भेज सकें।